हाँ तो भाई मैं ये कह रहा था, जब आपको दोस्त की कॉल आए और वो कहे 30 मिनट का काम है, सिर्फ कंप्यूटर मार्केट तक चलना है, तो फिर ये कहानी शुरू होती है सुबह 1:30 बजे। जोहर की नमाज अदा करने के बाद दोस्त की कॉल आती है, इसे सुनता हूँ और ये मुझे कहता है मैं तेरे घर के बाहर खड़ा हूँ, जल्दी से नीचे पहुँच। इससे मुलाकात करके इसका बैग देखता हूँ तो उसमें एक स्पीकर और एक अदर लैपटॉप होता है। ये मुझसे कहता है हमने सिर्फ रैम लगवाने जाना है। 8.5 किलोमीटर करके लैपटॉप पैनल वाले के पास पहुंचते हैं। 8 GB रैम का 9,000 रुपया रेट सुनकर हमारा इरादा बदलता है और फिर एक रिचार्जेबल माउस लेकर और हम पहुंचते हैं सीधा ऑडियोनी के रिपेयर सेंटर पे इसका स्पीकर ठीक करवाने के लिए। महंगाई तो इस कदर बढ़ चुकी है, एक टांका सिर्फ 400 रुपए का पड़ता है। फिर ये मुझे अपने घर छोड़ता है और इसका बैग इसको थमाने के बाद मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय।